हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? उम्मीद करता है आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो देखिए आज मैं एक मॉल में आया हूँ दोस्तों। देखिए यहाँ के व्यू कितना मस्त है, यहाँ मॉल कितना अच्छा लग रहा है देखने में दोस्तों। तो ये देखिए है फर्स्ट फ्लोर दोस्तों। तो इस वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिए, मैं सेकंड फ्लोर भी दिखाता हूँ दोस्तों। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। ऐसा ऐसा वीडियो मैं लाता रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाया हूँ दोस्तों। तो इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, राधे राधे।